फिर आपने क्या करना है, उसको एक कप के अंदर शिफ्ट कर लेना है। ठीक है, शिफ्ट करने के बाद अगर आपने चीनी डालनी है, यानी कि जहाँ, इसके अलावा शहद का इस्तेमाल करना है। शहद अगर आपके पास खालिस है तो वो बहुत अच्छा होगा। ठीक है, आपने क्या करना है, शहद का इस्तेमाल करने के साथ इसको सुबह और शाम, यानी कि 2 टाइम आपने इसको इस्तेमाल करना है। जिससे क्या होगा कि आपकी खांसी है, और जो अगर आपके फेफड़ों के अंदर रेशे की मकदार ज़्यादा है, जमा हुआ है, तो ये आपका क्या करेगा, रेशे को निकाल के बाहर फेंकेगा। जिसमें ये है होगा कि आपके फेफड़े जो है वो बहुत हद तक रिलैक्स हो जाएंगे और आपको सांस में दुश्वारी पेश नहीं आएगी।